दोस्तों पूरा वीडियो देखिए, एकदम मजा आने वाला है। बंदे का जिगरा तो देखिए। एक्सरसाइज करने के लिए जिगरा होना चाहिए मेरे दोस्त, कमेंट में बताना भाई। दूसरा कोई होता भाग गया होता। देख रहे हो बंदे का जिगरा हिल नहीं रहा ट्रैक्टर से। अब पूरा वीडियो देखिए क्या करता है, ट्रैक्टर निकाल ही पाता है या नहीं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना, तो भाई को सपोर्ट करना प्लीज।